बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर अफ़ियत से होंगे। अल्लाह की ज़ात आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। दोस्तों, आज जिस गांव का मैं आप लोगों को विज़िट करवाऊँगा उसका नाम है चक तोती। चक तोती तहसील डस्का और ज़िला सियालकोट में वाक़िया है, जबकि इसकी यूनियन कौंसल माजी में गोजरा भी रही है और मित्रांवाली भी, लेकिन दौरे हाजर में इसकी यूनियन कौंसल है गोइंद के। चक तोती का रकबा तकरीबन 300 एकड़ के आसपास है, जबकि इसकी आबादी तकरीबन 313 घरों जबकि 2300 के आसपास नफूस पर मुश्तमिल है। चक तोती में तकरीबन 2 मसाजिद जबकि 1 इमाम बारगाह और इसके अलावा ना तो कोई चर्च और ना ही कोई दरबार मौजूद है। चक तोती का मैं आप लोगों को पहले भी विज़िट करवा चुका हूं, लेकिन वो वीडियो बिना किसी मालूमात के थी, लिहाजा आज दोबारा इस गांव की वीडियो मुकम्मल मालूमात के साथ हाजिर खिदमत है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। की तारा है थोड़ा? मेरा नाम अहमद अकरम चीमा, रिटायर फौजी। सही है। पिंड चक तोती। ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਰਕਬਾ ਕਿੰਨਾ ਕੋਈ ਤਕਰੀਬਨ? ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਰਕਬਾ ਜਿਹੜਾ ਤਕਰੀਬਨ 350 ਲੈ ਕੇ ਪਾਉਂਦੇ 400-400 ਤੱਕ। ਸਹੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਾਂ ਚੱਕ ਤੋਤੀ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਮੈਂ ਕਿ ਗੋਨ ਦੇ ਪਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਸਾਡੇ ਐਸਐਮਜੀ ਨੂੰ ਕੌਂਸਲ ਹੈ ਨੰਬਰ 2। ਇਹ ਗੋਨ ਭੱਖੜ ਤੋਤੀ, ਇਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਰਾ ਹੋਏ ਨੇ। ਗੋਨ ਗੋਨਗੀ ਬਹਿ ਗਿਆ, ਭੱਖੜ ਭੱਖੜੇ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਉਸ ਵਕਤ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸੀ, ਅੰਗਰੇਜ਼ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਤੋਤੀ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ ਜੀ। ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਤੋਚਕ ਪੈ ਗਿਆ। ਚੁਨਾਚੇ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਪੁਰਾਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਵਡੇਰਿਆਂ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਕਾਸਮਪੁਰ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਚੱਕ ਤੋਤੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਾਸਮਪੁਰ? ਕਾਸਮਪੁਰ ਸੀ ਨਾਂ ਇਹਦਾ। ਔਰ ਕਾਸਮਪੁਰ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਇਹ ਤਕਸੀਮ ਹੋਈ ਹੈ ਰਕਬਾ, ਉਸ ਵਕਤ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣਾ ਵਕਤ ਸੀ, ਅੰਗਰੇਜ਼ ਦਾ ਦੌਰ ਸੀ। ਅਤੇ ਉਸ ਵਕਤ ਇਹ ਜਦੋਂ ਸਮਝ ਆਈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵਡੇਰਿਆਂ ਸਾਡਿਆਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਸਲਕਾਸਮਪੁਰ ਸੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਰਕਬਾ ਤਕਸੀਮ ਹੋਇਆ ਵਾ ਤਿੰਨਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਭੱਖੜ ਤੋਤੀ ਗੋਂਦ ਭੱਖੜ ਤੋਤੀ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਆਪਣੇ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਗੋਂਦਗੀ ਬਣ ਗਿਆ, ਇਹ ਭੱਖੜ ਬਣ ਗਿਆ, ਤੋਚਕ ਬਣ ਗਿਆ। ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਤੋਚਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਰਦੂ 'ਚ ਚੱਕ ਤੋਤੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਕੈਸਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ? ਬਿਹਤਰੀਨ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਹਾਂਜੀ। ਕਿਸਾਨ ਗਰੀਬ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਅੱਛੇ ਨੇ ਲੋਕ, ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਦੇ ਖਾਂਦੇ ਨੇ। ਲੜਾਈ ਝਗੜੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ? ਲੜਾਈ ਝਗੜੇ ਜੀ ਨਾਰਮਲ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਫਲਾਹ ਸਾਹਿਬ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਦੀ ਕੋਈ ਕਤਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਪਿੰਡ 'ਚ? ਨਹੀਂ, 1984 'ਚ 2 ਬੰਦੇ ਕਤਲ ਹੋਏ ਸਨ। ਅੱਛਾ, 11-10-84 ਉਹਦੀ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੀ? ਆਪਸੀ ਕੋਈ? ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਮੁੰਜੀ 'ਚ ਕੋਈ ਘੋੜੀ ਛੋੜੀ ਚੁੱਗਣ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਜੀ, ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ, ਵੈਸੇ ਕੋਈ ਚੋਰੀ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਚੋਰੀ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਹੀ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਮਤਲਬ ਪੈਸੇ ਭਰ ਲਿਆ, ਸਭ ਕੁਝ ਕਰ ਲਿਆ, ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਆਮ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਨਾਲ ਮੁਨਾਸਬ ਨਹੀਂ ਸਮਝ। ਸਰ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਠੀਕ ਹੋ? ਬੋਲੋ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਠੀਕ ਠਾਕ। ਕੀ ਤਾਰਫ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਮੈਂ ਜੀ ਨੰਬਰਦਾਰ ਹਾਂ, ਫੈਜ਼ਰ ਰਸੂਲ ਚੀਮਾ ਨੰਬਰਦਾਰ। ਰੇਟ ਜਮਾ ਕਰਵਾਈ ਦਾ ਤੇ ਕੇਕੜ ਦਾ 2 ਰੁਪਏ। ਹਾਂਜੀ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਹੈ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜੋ ਜਿਹੜੀ 350 ਹੈ। ਅੱਛਾ, 350। ਹਾਂ, ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਨਸ਼ਾ ਵਗੈਰਾ? ਨਸ਼ਾ ਤਾਂ ਹਰ ਪਿੰਡ 'ਚ ਫੈਲਿਆ, ਪੂਰੇ ਬੜੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਫੈਲ ਗਿਆ ਨਸ਼ਾ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਕੰਮ ਹੈ। ਸਹੀ, ਠੀਕ, ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਠੀਕ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਆਪਸ 'ਚ ਬਰਾਦਰੀਆਂ ਦਾ ਲੈਣ ਦੇਣ, ਮਿਲਣਾ ਗਿਲਣਾ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀਆਂ ਜਾਂ ਤਲਕਦਾਰੀਆਂ ਵਗੈਰਾ, ਕਿਆ ਕਹਿ ਜੀ, ਸਹੀ ਮੁਸਬਤ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਡਾਕਖਾਨਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ? ਜੀ ਨਹੀਂ, ਡਾਕਖਾਨਾ ਮਿੱਤਰਾਂ ਵਾਲੇ। ਠੀਕ,
ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਹਸਪਤਾਲ ਜਿਹੜਾ ਬੁਨਿਆਦੀ ਮਰਕਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮਰਕਜ਼ ਸੇ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿੱਤਰਾਂ ਵਾਲੀ ਜੀ ਮਿੱਤਰਾਂ ਜੀ ਠੀਕ ਹੋ ਮਿੱਤਰਾਂ ਵੀ ਹੈ ਗੋਨ ਕੇ ਵੀ ਹੈ ਦੋਨੇ ਬੁਨਿਆਦੀ ਮਰਕਜ਼ ਸੇਤ ਜਿੱਥੇ ਜਾਈਏ ਦਵਾ ਮੁਫਤ ਮਿਲਦੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ इसके करीबी देहात में जंडू साही बखड़े वाली गोइंद के भाडे वाला और नेका कला वगैरह शामिल है की करता है पया कल टप के होर भी अंदर है मुंडे अच्छा की खेडते हो चौकी डंडा की होंगे है अच्छा चल ठीक दोस्तों मैं इस गांव की दोबारा वीडियो अपने व्यूअर्स अली और नजफ जाफरी लोगों की फरमाइश पर बना रहा हूं उनका एक सवाल था जिसके जवाब के हसूल के लिए मैं यहाँ दोबारा हाज़िर हुआ दोस्तों स्कूल के आसपास वाला रास्ता तो बेहतरीन कंक्रीट के साथ बनाया गया है लेकिन इस वक्त मैं जहाँ मौजूद हूँ आप लोग सोलंग देख सकते हो इसके बारे में मुझे बताया गया कि चूँकि यहाँ के MNA और MPA दोनों नून लीग के हैं लिहाजा जिस इलाका में नून लीग वाले वोटर्स की अक्सरियत है वहाँ तो रास्ता बना दिया गया लेकिन जहाँ अक्सरियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों की है वहाँ रास्ता छोड़ दिया गया जो बहुत हैरत अंगेज बात है। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम जी की हाल है आप ठीक हो जी ठीक ठाक शुक्र अल्लाह का जी की तारा से तोड़ा जी फादर सूट तो क्या करना स्टोर जी अच्छा अच्छा तो ये फौजी साहब ने तोड़े की लागे वाला साहब जी अच्छा अच्छा माशाल्लाह पिंड जी थोड़ी दुकान है या होर भी है दुकाना माशाल्लाह 10-12 दुकाना ने होर अच्छा जी तो कैसे हालात ने पिंड में बस हालात जिवें दे भी हैं लोग बेचारे गुजारा कर रहे हालात ना की दसीए हालात ना किसी शक रहा ही नहीं कि उन्हें क्या यानी गुरबत है का गुरबत बहुत ज्यादा सही तो उधार वगैरह भी काफी होना उधार भी उधार होर गल ही कोनी दे अच्छा हां जी कैश वाले कस्टमर घट ने बिल्कुल घट ने है ही नहीं अच्छा तो कि मंथली देंदे ने या जो फसल पकी जाती कारा तो महीने दे कर दे महीने बाद पैसे लोग देते जाते नहीं दे अच्छा यानी लंबे चौड़े खाते बन गए छोटे की नाम है तेरा अभी रहमान पेंड पेंड तोते चाक अच्छा ते दुकान वाले की लगते ने चाचू ने हाडे ठीक हो गया तोड़े वाला साहब का की नाम है शबीर ठीक अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जी मोहतरम की हाल है जी शुक्र अल्लाह का की तारफ है तोड़ा जी मेरा नाम जुल्फकार है मैं बड़ा इज्जत बरादरी में तलक साडा अच्छा अच्छा फैजल सूर मेरा भतीजा है अच्छा और ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜੀ ਅਸੀਂ ਵਾਈ ਦਾ ਕੰਮ ਸਾਡਾ ਮਖਲ ਕਾਸ਼ਤਕਾਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ ਪਿੰਡ ਚ ਜੀ ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ ਜੀ ਇੱਕ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹਾ ਡਰਾਮਾ ਚੱਲਿਆ ਸੀ ਹਮ ਟੀਵੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਰਾਈਟਰ ਸਨ ਖਲੀਲੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਕਮਰ ਸਾਹਿਬ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਡਰਾਮੇ 'ਚ ਨੇ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਸੀ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਸ਼ਾਨੂ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਇਸ ਪਿੰਡ 'ਚ ਹੋਈ ਸੀ ਬਾਅਦ 'ਚ ਫੌਤ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਆਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਮ 'ਚ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜਦੋਂ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਸੰਭਾਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੱਕੇ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਹੋਰ ਹੋਏ ਨਹੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਕੂਆ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਸਹੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਪਿੰਡ ਦੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਦੁਕਾਨ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਓਏ ਪਾਪੜਾ ਆਪਣੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕੰਮ ਪਾਪੜ ਲੈ ਕੀ ਲੈਣਾ वालेकुम सलाम की हाल अलहमदुल्ला ठीक ठाक करम मिला की तारफ है थोड़ा
मेरा नाम है आसफ अली ते पिंड अपना मेरा तोते चक्के माशाल्लाह जिथे तुसी खड़े हो अच्छा की कर दे हो तुसी असि अपना नाम के लिए वाई बी जी दा काम करने आ कोई डेरा डंगर ने अच्छा अच्छा दुध दा भी नाल काम रखे हां जी दुध दा भी माशाल्लाह सही है तुहाडे पिंड च ज्यादा लोग काश्तकार ने या तकरीबन मेरे ख्याल नाल काश्तकार तुहाडे पिंड च घट ही है अच्छा लेकिन बाहर ज्यादा है ज्यादा बाहर ने हां जी अच्छा मजदूर तक आवे सही हो गया ठीक है सर बहुत शुक्रिया हां जी किदे मगर जान देनी जे मरान हां मगर नाले अकरम कैंड मैं जी अकरम खाने मरान हां मरान हां कभी बोले भी खाने पाए तो खा गए मगर की वजह है बाकी दिल लग गया अच्छा जी इश्क हो गया हां जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम की हाल है बाऊ जी ठीक हो ठीक ठाक शुक्र अल्लाह तू ही सुनाओ अल्हम्दुलिल्लाह की नाम है तोडा सेठ हमजा प्रिंस माशाल्लाह बड़ा हैवी नाम रखे है हां जी इस तरह ही गल है की काम कर दे हो यूटिलिटी स्टोर दे ना सियालकोट मरे काले रोड पे अच्छा माशाल्लाह सरकारी मुलाजम हो हां जी कितनी को सैलरी है 30000 रुपया सैलरी है माशाल्लाह ते उम्र कितनी है अपनी उम्र हो गई होनी 21-22 साल अच्छा अच्छा शादी शादी नहीं हुई फिर नहीं शादी कितने फिर तो गुजारा बेहतरीन हो रहा हाँ जी बराबर बेहतरीन सही हो गया ते तो पिंड च मसले मसायल मसला है ये कि गैस को नहीं गैस होनी चाहिए इतने जी जरूरत है उधर इतने टावर होना चाहिए सिग्नल नहीं आते है सही तरह नैट का बड़ा मसला इतने सिग्नल जो बाहर निकली तो फिर आते हैं घर सिग्नल नहीं आते है अच्छा नैट की बड़ी प्रॉब्लम इतने गैस ते नेट दो ही मसले ने बस ज्यादा है इन्हें दूजे सफाई ठीक इतने कोई गंद छंद नहीं साफ सुथरा माहौल है गलियां थोड़ियां मैं देखी है कुछ बनने वाली ने हां जी वो बन जानियां ने हुन थोड़ी देर तक बन जानियां फंक्शन हो चलदा पिया मामला हां जी चल रहा सही हो गया ते और कुछ कहना चाहोगे जनाब नहीं और कुछ नहीं बस है जी ठीक हो गया बहुत शुक्रिया अस्सलाम वालेकुम वालेकुम की हाल है बाबा जी खैर की ना है तोड़ा लियाकत जी पेंड तोते चक तुसी बड़े नाराज लग रहे हो साडी गवर्नमेंट नाल नाराज इथो होए हैं कि एक बंदा है वो लेंदा 5000 रुपया महीने दा 1000 रुपया दिहाड़ी दा कमांदा है हां जी विच 8000 800 रुपया खर्च कर ओनु गरीब नु 200 कितो बचना है हां जी ओना निके निके बच्चे नु भी रोण ते जान ओना ते हां ये ते गल है राती की महंगाई फिर मैं कर दन डान घ्यो भी चीनी भी दाला भी ਯਾਨੀ ਤੁਸੀਂ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਯਾਨੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹਿੰਗਾਈ ਤੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਉਹ ਜੀ ਵੀ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਖਾ ਕੇ ਬਗਾ ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਆਏ ਉਹ ਬਚਾਉਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਉਹ ਤਬਾਹ ਕਰਨ ਆਏ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲੇ ਟੁੱਟ ਗਏ ਨੇ ਕਬਰਾਂ 'ਚ ਯਾਨੀ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਸੀਂ ਇਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਵੇਵੇ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਹਿੱਸਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੁਲਕ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਛੱਡ ਸਹੀ ਹੈ ਤੇ ਵੋਟ ਕਿਹਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਪਿਛਲਾ ਅਸਾਂ ਜੀ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਅਗੋਂ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ठीक हो गया बस इनी गल सी बाबा पिंड अच्छा की कर दे कितनी जमीन है माशाल्लाह अपनी अपनी चार पैनी ਸਹੀ ਹੈ ਤੇ ਅਸ਼ਰਫ ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਲਾ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਭਾਈ ਨੇ ਕਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਈ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਹਾਂਜੀ ਬਾਬੂ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਠੀਕ ਠਾਕ ਭਾਈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਨਬੀਲ ਅਹਿਮਦ ਪਿੰਡ ਤੋਤੀ ਚੱਕ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਮਜ਼ਦੂਰ ਅੱਛਾ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੈ ਕਿਸ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਮਜ਼ਦੂਰ ਅੱਛਾ ਕੀ ਲੱਤ ਨੂੰ ਮਸਲਾ ਹੈ ਜਾਂ ਬਾਜ਼ੂ ਨੂੰ ਲੱਤ ਨੂੰ ਤੇ ਬਾਜ਼ੂ ਨੂੰ ਕੀ ਪੈਦਾਸ਼ੀ ਹੈ ਜਾਂ ਬਾਅਦ ਚ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਠਾਨ ਵਿੱਚ ਆ ਉਹ ਕਿਦੋਂ ਹੋਇਆ ਐਕਸੀਡੈਂਟ 10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਰਾਜੀ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਅੱਛਾ ਮਿਸਤਰੀ ਹੋ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਮੁਗਲ ਬਰਾਦਰੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਜੀ ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿੰਨੇ ਘਰ ਨੇ ਮੁਗਲ ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ ਦੋ ਦੋਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਹੀ ਨੇ ਹਾਂਜੀ चक तोती में बच्चों और बच्चियों दोनों के लिए सरकारी प्राइमरी स्कूल जबकि स्टडी केयर कॉलेज अल मुस्लिम आइडियल स्कूल और द लीडर स्कूल नामी तीन प्राइवेट स्कूल भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम माशाल्लाह की तारफ है तोड़ा? जी नाम मेरा जहीर है ते एहसान हक किताबी नाम मशहूर है जहीर तो अच्छा किताबी नाम की राइटिंग कर दे हो नहीं नहीं जरा वे
असल ना दे सानुल। अच्छा असल ना असानुल है। असानुल हक। सही हो असानुल हक ठीक है। अच्छा दुकान माशाल्लाह कितनी देर तो रखी है? 5-6 साल हो गया। पिंड चक तोती है जी? चक तोती है तोती चक है? चक तोती। अच्छा थोड़े पिंड का माहौल कैसा है? ठीक है पिंड के माहौल जिम्मे होंगे तकरीबन। अच्छा अल्लाह मिलता ठीक है। तो कारोबारी मामला कैसे ने? गुजर गुजारा। गैस आ सकती तो बेहतर है। चलो जी गैस हो सकता थोड़े को सुन लवे आवाज। गैस आ जाए तो बाकी रोड साडा मेन बने लागे तागे पिंडा च है गैस ए लागे जसको इधर ते अपना टाउन तक ही उदू अगे दे कोने जंडू तक पैप पै गए। अच्छा जंडू च भी आउण वाली है यानी आई पैप पै गए ने उथे। सही हो गया चलो अल्लाह करे हो सकदा इथे भी हरा जाए। जंडू तक पैप पै गए ने गया ने। ते तोडे इस टाइम किहड़े ने एमपी एमएनए? एमपीए एमएनए तो जे नशीन। अच्छा सही दा नशीन जी। ते एमपीओ ना दिया ही नहीं ना किया। पता ही कोने ओदे एक बारी देखया उन्होंने। सही हो गया ओदू बाद देखे ही नहीं जी। ठीक हो गया बहुत शुक्रिया। तो पता लगे। अच्छा सर जी एक सवाल का जवाब देना मैं पहले भी एक दो बंदे ने पूछा उसका जवाब नहीं मिलिया। एक हम टीवी ते ना खलीलुर रहमान कमर साहब का ड्रामा चलता ही सदगे तुम्हारे उस एक बीबी सी नाम से शानो ओदी शादी इस जगह हुई सी आया तुसी उस बीबी नूं जानदे हो उस गल च हकीकत है या नहीं? नहीं वो पता नहीं ड्रामे टीवी च ही वेख्या वो कोई होर नाम तो ना हो गया है यहाँ माजी में मशहूर शख्सियात थी अताउल्ला चीमा साहब और उनके बेटे मोहम्मद इकबाल चीमा मरहूम। इसके अलावा ग़ुलाम रसूल मिंबर और अकबर अली शाह साहब जो कि 3 मरतबा यूनियन कौंसल मिंबर भी मुंतखब हुए। दौरे हाज़र की मशहूर शख्सियात हैं मोहम्मद अकरम चीमा साहब जो कि रिटायर्ड फ़ौजी हैं, अबूज़र इकबाल चीमा, सुफियान चीमा और मोहम्मद अरशद मिंबर साहब। ये भी यहाँ 3 बार मेंबर यूनियन काउंसिल मुंतखब हुए। इसके अलावा 2 और शख्सियात भी हैं जो कि यहाँ से नकल मकानी कर चुके हैं। एक बहुत अजीज़ बहुत मोहतरम मोहम्मद अशरफ चीमा साहब जबकि दूसरे उनके भाई असलम चीमा साहब जो कि पंजाब पुलिस में सब इंस्पेक्टर हैं। दोस्तों जैसा कि मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि मैं यहां दोबारा अपने व्यूअर्स की फरमाइश पर आया हूं। दरअसल हुआ कुछ यूँ कि हम टीवी पर खलीलुर रहमान कमर साहब का एक ड्रामा नशर हुआ था जिसका नाम था सदके तुम्हारे। इस ड्रामा में एक शानो नामी किरदार था जो कि माहिरा खान ने निभाया था। खलीलुर रहमान कमर साहब के मुताबिक शानो की शादी इसी गांव चक तोती में हुई थी लेकिन चक तोती के रहायशी इस बात से बिल्कुल ला इलम है। खलीलुर रहमान कमर साहब के मुताबिक ये ड्रामा और इसके सभी किरदार हकीकत पर मबनी थे। बिलाशुबा वो एक सच्चे खरे और शानदार इंसान हैं लिहाजा मेरे नज़दीक यकीनन उन्होंने किरदारों के नाम तब्दील कर दिए होंगे। मुझे दीजिए इजाज़त, मिलेंगे फिर किसी नए वीडियो में, फिर किसी नए गांव में, फिर किसी नए शहर में। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगेबान।